नज़ला, ज़ुकाम और खांसी और बलगम के इखराज के लिए शरबत। सर्दियों में अक्सर नज़ला, ज़ुकाम और खांसी वगैरह का मसला ज़्यादा होता है। बच्चों को ये मसला ज़्यादा रहता है। बच्चों को सर्दी से बचाने के लिए ये शरबत बनाकर लाजमी रख लें, हर घर की ज़रूरत है। दही दाना 20 ग्राम, रेशा ख़त्मी 20 ग्राम, गुल नक्शा 20 ग्राम, लसूड़ियाँ 200 ग्राम, गुनाब 200 ग्राम, खसखस